कारण आंगुठ फुटाले तुमके आर्थराइटिस हवार चांस थी। सो वेलकम टू द सीरीज मिथ्स वर्सेस फैक्ट। तो ये वीडियो मन के आमे डिस्कस करना कि सोसाइटी रे आमर काना मिथ्स अछि और प्रॉपर फैक्ट्स रा काना है। तो आंगुठ फुटाले एक्चुअली काना है तुम जॉइंट्स में गोटे फ्लूइड थी दैट वाज साइनोवियल फ्लूइड और साइनोवियल फ्लूइड रे जो बबल्स फॉर्म अछि तुम जो आंगुठ फुटातो तो बबल्स ता जो पॉप अछि तो ये पॉप साउंड है और आंगुठ फुटावा द्वारा तुम बोन्स और जॉइंट्स के इफेक्ट नहीं पड़े। बाकी तुम यदि एक्सेसिव करू छ बले मे भी तुम हार्ट टिके वीक हो पाए। बाकी आर्थराइटिस रो मेन रीजन माने होचे एज, जीन, मोटापा या फिर ऑटो इम्यून डिजीज जेंता कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस। तो एटा दिला मिथ्स वर्सेस फैक्ट रो फर्स्ट वीडियो शेयर करूं नियर सांग साथी मन पर संग यार एंता वीडियो देखवा लागि समझपुरी हेल्थ के फॉलो करूं। धन्यवाद।